नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हिंदी सेक्स पे, जहां मैं डॉक्टर राकेश मिश्रा करता हूं आपकी सेक्स और हेल्थ समस्याओं का समाधान हिंदी में। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है, अगर आप बैठते समय, खड़े होते समय अगर आपके घुटने में से आवाज़ें आ रही हैं तो ये एक बहुत ही ज़्यादा संकीर्ण स्थिति में आप पहुंच चुके हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे कैसे छुटकारा पा सकते हैं और ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर मिलेंगी आपको सेक्स और हेल्थ से संबंधित समस्याओं का समाधान हिंदी में। तो दोस्तों, बात की जाए, अगर आप चलते हैं, कहीं बैठते हैं या सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते हैं, तो अगर आपके घुटनों में से एक आवाज़ आती है जिसे शायद आम भाषा में चटकना कहा जाता है, तो यकीन मानिए दोस्तों, ये एक तरीके से आपके घुटनों में पानी भरने के जैसा है। आप कसरत नहीं कर रहे हो, अगर हस्तमैथुन आप डेली करते हो, बहुत ज़्यादा हस्तमैथुन करते हो आप, तो आपके घुटनों में पानी भर जाएगा। तो इसके लिए आपको हस्तमैथुन की मात्रा जो है वो काफ़ी कम करनी पड़ेगी। अपने शरीर को आपको समझना होगा कि क्या आपके लिए सही है और क्या गलत है, कितना हस्तमैथुन आपके लिए सही है। आप पोर्न मूवीज़ देख करके ज़बरदस्ती तो हस्तमैथुन नहीं कर रहे। अगर ज़बरदस्ती कर रहे हैं तो आपके घुटने में से बिल्कुल आपको पैर की चटकने की आवाज़ें ज़रूर मिलेंगी। रोज़ सुबह कसरत करें, रनिंग करें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो उत्तक बोलते हैं इन्हें, अगर मैं हिंदी भाषा में आपको समझाना चाहूँ तो जो घुटना होता है, घुटने के ऊपर उत्तक लगे हुए होते हैं, और जब वो उत्तकों में घर्षण की वजह से वो चटकना होता है, मतलब उनमें से घर्षण खत्म हो चुका है। तो ये एक बहुत ज़्यादा खराब स्थिति है। अभी आपको इस चीज़ में जो है कोई दर्द का अनुभव नहीं होता होगा, सब कुछ सही चले जा रहा है, लेकिन एक समय बाद आपको इसकी वजह से उठने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। आने वाले समय में आपके घुटने में ज़रूर दर्द होगा। तो दोस्तों, कसरत करें, दूध पिएँ, क्योंकि दूध से जो है घुटने को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। जो उसके अंदर पोषक तत्व पाए जाते हैं वो आपके घुटने की हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद, बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो मैं फिर लेकर के आऊँगा आपके लिए जल्द ही। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़।